Hi friends, welcome to my channel All Type Techs. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ द इनसाइड ऑफ चार्जर एडेप्टर। मीन्स कि चार्जर एडेप्टर के अंदर क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है चार्जर एडेप्टर के अंदर का, ये इस तरह से अंदर फिट होता है। आपको बता देता हूँ ये किस तरह से फिट होता है। ये इस तरह से अंदर फिट होता है, ये इस तरह से फिट होता है अंदर। इससे मैंने ओपन कर लिया ऑलरेडी, और ये जो पिनें होती है वो हमारी इसमें यूँ इस तरह से पुट हुई होती है। मैंने इसे ऑलरेडी तोड़ दिया है, आई मीन खोल दिया है। ये आप अपने घर पे ट्राई मत कीजिए, शायद आपका एडेप्टर ख़राब भी हो जाए। ये यूएसबी पोर्ट है जिससे आप अपना फ़ोन चार्ज करते हैं, और इसका मेन जो काम है वो डायरेक्ट पावर सप्लाई ना होने दे आपके फ़ोन तक, ये इसका मेन काम है। तो इस तरह के और वीडियोस पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऑल टाइप टेक्स, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। और कुछ भी जानकारी चाहिए या किसी भी तरह का वीडियो चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। और हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।